तो भाई हम में से सारे लोग कुछ ना कुछ हासिल करना चाहते हैं, लेकिन ज़्यादातर इस इंतज़ार में बैठे होते हैं कि परफेक्ट मोमेंट कब आएगा। भाई परफेक्ट मोमेंट तो कभी नहीं आएगा, वो आपको लाना ही पड़ेगा, क्योंकि हम परफेक्ट नहीं, परफेक्ट तो सिर्फ अंबियाए कराम है। हम सिर्फ अपनी मेहनत करके अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं कि हम कल क्या थे और आज क्या हैं। तो अगर जो शख्स इस इंतज़ार में बैठा है कि मेरे पास अच्छा वक्त आएगा, अच्छे पैसे आएंगे, अच्छा डिवाइस आएगा और एक अच्छा रूम और स्टूडियो होगा, मैं तब उसको स्टार्ट करूँगा, तो वो वक्त तो कभी नहीं आना, वो आपको लेकर आना है। तो अगर आज आप वक्त को ज़ाया करोगे तो कल आपको वक्त ज़ाया कर देगा। तो आज ही आप स्टार्ट करें, क्योंकि आपके पास ये सब कुछ भी अगर हो जाए ना और एक चीज़ ना हो, वो है कॉन्फिडेंस, तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तो कॉन्फिडेंस आपको हमेशा मुसलसल मेहनत करने से आएगा। तो आज से अपनी मेहनत स्टार्ट करें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर होगा।